बांग्लादेश में दीपू चंद्र दास को हत्या किया गया है नंगा करके रास्ते पे जला दिया गया है इसका कारण एकमात्र वो हिंदू था इसीलिए मैं मान लेता हूं कि वो मुस्लिम धर्म के विरोध में कुछ बोला होगा लेकिन एक गणतांत्रिक देश में कभी ऐसा हो सकता है कि, कि किसी को जिंदा जलाया दिया जाए जिंदा हारे पूरे बांग्लादेश में जितने भी हिंदू रहते हैं उनके ऊपर टाइम टू टाइम हिंदू जेनोसाइड होता है पूरे विश्व में अगर हिंदू के लिए कोई सोच पाएगा या कुछ कर पाएगा वो है हमारे देश का भारत सरकार तो हम लोग आज यहाँ पे जो रास्ता अवरोध का आंदोलन किए हैं वो इसीलिए था ताकि हमारे यहाँ बंगाल में जितने भी लोग हैं वो लोग जागरूक बने और आगामी दिन ये बंगाल बांग्लादेश का एक पार्ट ना बन जाए जो वहाँ के जिहादी लोग चाहते हैं कि ग्रेटर बांग्लादेश का एक पार्ट बनाने का चक्रांत जचा जा रहा है और हमारे यहाँ की सरकार जो है वो कभी भी मुस्लिम विरोधी कोई आंदोलन में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं ना ही उनके खिलाफ कुछ बोलते हैं क्योंकि उनका वोट बैंक खराब हो जाएगा वो वोट बैंक के चक्कर में हमें लात खिला देंगे कि बाद में कभी ऐसा दिन आएगा कि हमें बंगाल छोड़ के कहीं और जाना पड़ेगा हमारे पूर्वज बांग्लादेश छोड़ के बंगाल आए थे पश्चिम बंगाल में आए थे सुख शांति से रह पाए लेकिन यहाँ भी बांग्लादेश जैसा मुर्शिदाबाद बोलिए मालदा बोलिए विभिन्न जगह पे एक ही तरह का हिंदुओं के ऊपर अत्याचार हो रहा है तो समय आ गया है कि सारे हिंदू एक हो कोई विवाद नहीं कोई जातिवाद नहीं हम सिर्फ हिंदू है भाई है बहन है सिर्फ ए, यही सोच को एक आग की तरह चिंगारी की तरह जगाना चाहिए ताकि कहीं भी दुनिया में कहीं भी कोई भी हिंदू भाई को कोई भी नुकसान पहुंचे तो हम सब एक साथ एकजुट होके उनके साथ खड़े हो पाए let okay. জবাব তোমায় দিতেই হবে চাটতে হবে জবাব তোমায় দিতেই হবে হবে বিদেশবো আমরা দুনিয়া হিন্দু জয় হোক দুনিয়া হিন্দু জয় হোক বাংলাদেশ হিন্দু জ্যোতিvaste chau বিবেক ফুলে এক হও বাংলাদেশ হিন্দু জ্যোতি vaste chau বিবেক ফুলে এক হও বাংলাদেশ হিন্দু জ্যোতি vaste chau বিবেক ফুলে এক হও দুনিয়া হিন্দু জয় হোক এইদিকে ঘুরে যাইছিলা Jump up, pule আমাদের ভিডিও ভালো লাগলে লাইক এবং শেয়ার করুন কমেন্ট সেকশনে গিয়ে জানান আপনাদের মতামত আরো ভিডিও পেতে আমাদের চ্যানেল সাবস্ক্রাইব করুন এবং প্রতি মুহূর্তে খবরের আপডেট পেতে প্রেস করুন বেল আইকন